الرجال قوامون على النساء آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا خدا میرے جناب مصطفیٰ امداد کوٹ یا رسول اللہ از بہر خدا امداد کن یا شفیع المذنبی یا رحمت للعالمین یا امان الخائفی یا ملتجا امداد کن یا شہید کربلا یا دافع کرب و بلا گلرخا شہزادے گلگوں قبا امداد کن پاسبان اہل سنت اے شہ احمد رضا رحم کن بر حال مائے ما خدا امداد کن غوث اعظم بمن بے سر و ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایمان مدد بگردا بے بلا افتاد کشتی مدد کن یا معین الدین چشتی قادریم نارے یا غوث اعظم بی زنم دمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم میزنم آئیے عقیدت و محبت کے ساتھ سب سے پہلے ہم اور آپ اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت نوبہار شفاعت جانی رحمت رحمت دو عالم نور مجسم سرکار دو عالم فخر آدم و بنی آدم جناب روحی فداہ احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں اپنی غلامی کو مد نظر رکھتے ہوئے درود و سلام پیش کریں بلند آباز سے پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و شفینا و کریمنا و طبیب قلوبنا و ملجانا و مأوانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ و بارک وسلم برکتیں حاصل کرنے کے لیے درود شریف اور پڑھیں اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی علیہ وسلم نبی اور آل نبی پر درود شریف اور پڑھیں صلی اللہ علی النبی الامی والہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سر شام سے لے کر اب تک آپ نعت و منقبت واعظ و نصیحت سن کر اپنے دلوں کو منور و مجلہ فرما رہے ہیں اور اس بزم نور کی برکتیں حاصل کر کے فیضیاب ہو رہے ہیں اور منبر نور پر آپ دیکھ رہے ہیں پیر طریقت رہبر راہ شریعت حضور سیدی و سندی حضرت علامہ مولانا مفتی الحاج الشاہ سید شاہد علی میاں صاحب قبلہ مد ذلہ العالی تشریف فرما ہیں ان کے پرنور چہرے کی زیارت کیجئے اور برکتیں لیجئے مجھ سے پیشتر آپ نے بہترین خطاب سماعت کیا خطیب الہند عمدۃ الواعظین نواز قوم و ملت مفکر اسلام حضرت علامہ مولانا مفتی شارف رضا صاحب قبلہ سے بڑے اچھے انداز میں انہوں نے آپ کو باتیں بتائیں اور آپ نے ان کو سنا اور سن کر میں سمجھتا ہوں آپ سمجھ بھی گئے ہوں گے کہ ہمیں کس طریقے سے زوجین کے درمیان میں کیسی محبت ہونی چاہیے اگر کوئی بات ہمارے برخلاف ہو جائے تو اس کو سمجھ کر ہمیں معاف کر دینا چاہیے بہرحال جہاں آپ کی ذمہ داری ہے وہیں پر ان عورتوں کی بھی ذمہ داری ہے کہ اپنے شوہر کی بات کو سمجھیں اور زیادہ
बात को ना बढ़ाते हुए अपने शोहर की बात को मानकर हंसी खुशी एक दूसरे के साथ एक दूसरे को समझते हुए अपनी जिंदगी गुजारें। बहरहाल ये शादी शायद आरिफ की है, अजीजम मोहम्मद आरिफ सल्लमहु जो हल्द्वानी में रहते हैं उन्हीं की शादी है। ये बड़ा अच्छा काम उन्होंने किया कि जो महफिल मिलाद मुस्तफ़ा को सजाया, क्योंकि ऐसे मौक़ों पर ज़्यादातर मुफ्ती साहब ने आपके सामने बात रखी कि ज़्यादातर देखने में यही आता है कि बुराइयों के अंबार ऐसे मौक़ों पर लगे होते हैं, हर तरीके के खुराफात इस महफिल में यानी सुन्नत रसूल अदा करने से पहले बहुत सी बुराइयां आज हमारी समाज के अंदर दाखिल हो चुकी हैं, बहुत सी रस्में ऐसी हमारे समाज के अंदर आ चुकी हैं जिनका कोई लेना देना नहीं है सिवाय फजूल खर्ची के, पैसों की बर्बादी के, इसके अलावा कोई चाराकार नहीं है। और आप जानते हैं अगर आप फजूल खर्ची करोगे, पैसा अगर फजूल खर्च में आपने पैसे को सर्फ किया है तो उसका मुआखजा कल मरने के बाद आपको भुगतना पड़ेगा। और यही नहीं बल्कि फजूल खर्ची के ताल्लुक से खुद कुरान में रब कदीर अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल मजदहुल करीम इरशाद फरमाता है, इन्नल मुबद्दिरीन कानु इख्वान शयातीन, बेशक फजूल खर्च करने वाला शैतान का भाई है। तो आप जानते हैं शादी ब्याह के मौके पर बहुत से ऐसे काम किए जाते हैं कि जिनसे सिवाय नुकसानात के फायदा जर्रा बराबर नहीं होता है, बल्कि खुद पैसा खर्च करके खुद तो गुनाह में शामिल होता ही है लेकिन उसके जरिए से दूसरे लोग भी गुनाहगार बनते हैं। इसलिए ऐसा मौका अगर आपके घर में कभी आए तो आप ना खुद गुनाहगार बनो ना दूसरों को उसमें शरीक करो, बल्कि ऐसा अमल करो कि जिससे तुम्हें भी नेकियां मिलें और दूसरे लोग उसमें शरीक हों तो उनकी नेकियों में भी इजाफा हो। और वो काम नेकियों का जब ही हो सकता है कि शादी के मौके पर हम डांस की जगह कुरान खानी कराएं, हम डीजे की महफिल की जगह मीलाद मुस्तफ़ा का एहतमाम करें, ढोल बाजे की जगह जिक्रुल्लाह जिक्र रसूलुल्लाह का एहतमाम और इंतजाम करेंगे तो इंशाअल्लाहुल अजीम एक तो इसकी बरकत ये होगी कि इस महफिल के तसद्दुक आपकी जो शादी होने वाली है, हो सकता है कोई मुश्किल उस शादी में आने वाली हो, कोई रुकावट उसमें आने वाली हो, तो ये यकीन कामिल हमें और आपको होगा कि हमने उस सुन्नत को अदा करने से पहले बारात ले जाने से पहले हमने अपने घर पर कोई डीजे नहीं बजाया है, डांस की महफिल का एहतमाम नहीं किया, बल्कि इंतजाम अगर महफिल का किया था तो कुरान खानी का किया था। और हमने अगर इस महफिल में अगर हमने एहतमाम और इंतजाम किया था तो अल्लाह उसके रसूल के जिक्र का एहतमाम किया था, यकीनन इस जिक्र की बरकत से आने वाली जो भी मुसीबत होगी तो इंशाअल्लाहुल अजीम इस महफिल की बरकत से वो मुसीबत खुद ब खुद दूर होती चली जाएगी। इसलिए मेरे प्यारे दीनी इस्लामी भाइयों, अगर कभी आपके घर भी ऐसा कोई वक्त आए, अल्लाह आपके घर में अगर ये खुशी आपको अता करे तो आप उस मौके को गनीमत जानकर सुन्नत रसूलुल्लाह अदा करने जा रहे हो तो उसमें कोई खुराफात मत करना, बल्कि या तो ना महफिल मिलाद करो या दूसरी महफिल भी ना करो, बल्कि सादा सूदा निकाह कर लो। और अगर करना है तो यो जिन चीजों से गुनाह मिला करता है उन महफिलों को ना करते हुए बल्कि ये दीनी महफिल सजाओ ताकि लोगों को दीनी बातें मालूम हो जाया करें। और आप जानते हैं मेरे प्यारे दीनी इस्लामी भाइयों, जब इंसान कोई गुनाह करता है मेरे प्यारे और उस गुनाह में दूसरे शामिल अगर हो जाएं तो मेरे बुजुर्गों, एक तो गुनाह जो उसने किया है उसका
खमियाजा उस करने वाले को भुगतना होगा, और उस गुनाह को देखते हुए अगर दूसरे लोग भी उसमें शामिल हुए हैं तो उन तमाम की जिम्मेदारी भी उसी इंसान के ऊपर होगी। इसलिए मेरे बुजुर्गों, अपने हालात को अच्छा कीजिए, अपनी जिंदगी को बेहतर कीजिए। कुरान मुकद्दस की आया मुबारका मैंने तिलावत की है, कुरान मेरा फरमाता है अर्रिजाल कवामून अला निसा के मर्द हाकिम है औरत पर। तो मेरे प्यारे मुफ्ती साहब ने आपको समझाया और आपको बताने की कोशिश की कि लोग इस आयत को लेकर ये समझ लेते हैं कि साहब हमें तो अल्लाह ने औरतों पर हाकिम बना दिया है, तो हम जैसा चाहें औरत के साथ में सलूक करें, हम जैसा चाहें औरत के साथ में बर्ताव करें, इसलिए कि हम हाकिम हैं, इसलिए कि हम बादशाह हैं, इसलिए कि हम इसके ऊपर जो है हमें हाकिम बना दिया गया है। लेकिन आप जानते नहीं हो, इस हाकिम को आप समझ नहीं रहे हो, जो जितने बड़े ओहदे पर फाइज होता है उसकी जिम्मेदारी भी उतनी ज्यादा होती है, उसकी जो है जिम्मेदारी भी वैसी ज्यादा हुआ करती है। आप जानते हैं हाकिम का काम ये नहीं है कि अपनी रियाया के ऊपर जुल्म करे, उसके नीचे जो है उसके ऊपर दबिश दे, उसको तकलीफ पहुंचाए, उसको परेशान करे, नहीं नहीं, बल्कि हाकिम का मतलब यह है कि अल्लाह ने अगर तुम्हें हुकूमत दी है, अल्लाह ने अगर तुम्हें हाकिम वक्त बनाया है, तो हाकिम की जिम्मेदारी और बढ़ जाती है। अगर तन्हे तन्हा था तो कोई पुरसाने हाल ना था, किसी के जरिए सवाल ना किया जाता, किसी के ताल्लुक से नहीं पूछा जाता, लेकिन जब आपको जिम्मेदारी मिली है तो अब जिम्मेदारी यह है कि तुम्हारी हुकूमत में जितने लोग रहते हैं अगर उसमें से किसी को तकलीफ हुई तो उसके ताल्लुक से कल कयामत के दिन तुमसे सवाल किया जाएगा, ए बंदे मैंने तुझे हाकिम बनाया था, तुझे हुकूमत दी थी, तुझे सल्तनत दी थी, तेरी हुकूमत में, तेरी सल्तनत में, तेरे जो है हाथ के नीचे एक फला इंसान बेकसी के आलम में जिंदगी गुजार रहा था, क्या तूने उसकी मदद की, क्या तूने उसकी खैर ख्वाही की, क्या तू उसका पुरसाने हाल बना? अगर तुमने उसकी खैर ख्वाही की होगी, उसके बुरे वक्त में आपने साथ देकर उसका तआवुन किया होगा, तो आप जवाब दे सकते हो मौला मैं हाकिम बना था लेकिन मुझे अपनी फिक्र नहीं थी, अपने परिवार की फिक्र नहीं थी। अगर फिक्र थी तो अपने हाथ के नीचे रहने वालों की फिक्र थी कि कहीं इनको कोई तकलीफ ना पहुंच जाए, मैं हाकिम हूं मेरे जरिए से इन्हें दुश्वारी ना पहुंचे, इसलिए कि मरने के बाद कयामत के दिन मौला तेरे सामने मुझे खड़ा होना है, अपने किए का सवाल जो है जवाब देना है। मेरे प्यारे कुरान में जो रब ने फरमाया है मर्दों को औरतों पर हाकिम बनाया गया है, तो हाकिम का मतलब ये नहीं है कि एक घर की लड़की तुम अपने निकाह में लेकर आए हो तो जब चाहो उसके ऊपर डंडा बजा दो, एक घर की लड़की अपने घर लेकर आए हो जब चाहो उसके घर वालों को और उसको तकलीफ दो, उसको सताओ, ईजा पहुंचाओ, उसको परेशान रखो, दुख दो, नहीं नहीं, बल्कि हाकिम का मतलब ये है तुम्हारे घर के अंदर जो आई है अल्लाह ने जिसके ऊपर तुम्हें हुकूमत दी है, हुकूमत इसलिए दी है कि वो दूसरे का घर छोड़ के अपना घर छोड़ के तुम्हारे घर में आई है। अब अगर उसको कोई तकलीफ होगी तो कल कयामत के दिन तुमसे पूछा जाएगा कि तुम्हारी हुकूमत में इसको दिया गया था, तुम्हारी कयादत में इसे दिया गया था, तुम्हारी सदारत में इसे दिया गया था, इसको ये तकलीफ हुई थी, तुमने इसकी तकलीफ को दूर क्यों नहीं किया? अल्लाह अकबर। आओ देखो, जब इंसान को हुकूमत मिलती है तो उसके ऊपर जिम्मेदारी भी ज्यादा बन जाया करती है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का ये हाल था जब आप खलीफतुल मुस्लिमीन बने, जब अमीरुल मोमिनीन बने, जब आप तख्त पर बैठे थे, जब मुसलमानों की हुकूमत आपको दी गई थी, हजरत आतिका जो सरकार हजरत उमर की चहेती बीवी है वो बयान फरमाती है कि जब उमर रात को बिस्तर पर लेटा करते थे तो करवटे बदलते रहा करते थे, आंखों से आंसू निकला करते थे, जारों कतार रोया करते थे, एक पल भी रात को हजरत उमर को चैन नहीं मिलता। मैं सवाल करती थी, ए उमर तुम तो हाकिम वक्त हो, ए उमर तुम तो खलीफतुल मुस्लिमीन हो, ए उमर तुम तो अमीरुल मोमिनीन हो, तुम क्यों रात को रोते हो, क्यों
बेचैनी में तुम्हारी जिंदगी गुजरती है। हजरत उमर बयान फरमाते हैं, जब तक मैं खलीफा ना था मुझे किसी बात की फिक्र ना थी, मुझे किसी बात की टेंशन ना थी, मुझे किसी बात का गम ना था, लेकिन जब से खलीफा बना हूँ मेरे कांधे पर बोझ आ चुका है। हर मुसलमान का बोझ मेरे कांधे पर है, एक माँ का ताकतवर का बोझ मेरे कांधे पर है, एक अमीर का बोझ मेरे कांधे पर है, एक गरीब का बोझ मेरे कांधे पर है, एक सईफ का बोझ मेरे कांधे पर है। और यहाँ तक मैं डरता हूँ कहीं ऐसा ना हो दजला के किनारे रास्ता है, उस रास्ते पर कोई पत्थर या कंकर पड़ा हुआ है, अगर उस रास्ते पर चलते वक्त कोई जानवर अगर उस पत्थर से ठोकर खा गया, ऐसा ना हो जानवर ठोकर खाए, कल कयामत के दिन रब मुझसे मालूम करे, ए उमर तुम्हारी हुकूमत थी, तुम अमीरुल मोमिनीन थे, तुम खलीफतुल मुस्लिमीन थे, तुम हाकिमे वक्त थे, लेकिन दमिश्क के रास्ते पर एक जानवर ने जो है एक पत्थर से ठोकर खाई थी, उसको तकलीफ हुई थी, तुम्हें इतनी भी फिक्र नहीं थी कि तुम अपनी हुकूमत के होने के बावजूद उस रास्ते को दुरुस्त कर सकते थे। अगर ये सवाल रब ने मुझसे कर दिया तो मैं क्या जवाब दूंगा? अल्लाहु अकबर, क्या मतलब? गोया हजरत उमर की जिंदगी बता रही है कि हाकिम बनना कोई आसान काम नहीं है। हाकिम बनना ये नहीं है कि एयर कंडीशन बिस्तर पे ले, एयर कंडीशन रूम में रहकर बिस्तर पर लेटकर आराम की नींद ली जाए, एयर कंडीशन गाड़ियों में बैठकर सफर किया जाए, आराम उठाया जाए, नहीं नहीं, बल्कि अगर हुकूमत मिली है तो अपनी हुकूमत के अंदर ये ख्याल किया जाए कि किसी को मेरे जरिए से तकलीफ नहीं होनी चाहिए। बिला तमहीद अल्लाह ने आपको हाकिम औरत पर बनाया है, तो अब हाकिम होने की जिम्मेदारी ये है कि जब बीवी बनकर हमारी कयादत में आई है तो हमारे जरिए से हमारी औरत को कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत, मशायखे अहले सुन्नत होनी चाहिए। लेकिन आज के हालात आप देखें, घर घर के अंदर कोई औरत ऐसी नहीं है जिसको तकलीफ ना पहुंचाई जाती हो, लेकिन वहीं पर दोनों पहलू हैं, कोई मर्द भी ऐसा नहीं है जिसको तकलीफ ना दी जाती। हालात दोनों बिगड़ चुके हैं। शौहर पूरी जिंदगी खूब अच्छे तरीके से पर खिलाता रहे, हर चीज का आराम दे, लेकिन पूरी जिंदगी में कभी एक मर्तबा अगर कुछ कमी रह जाए तो फौरन ये औरत पलट के कह देती है कि तुमने मेरे साथ किया ही किया है, सारे किए दरे पे पानी फेर दिया, सारे कराए पे पानी फेर दिया, पूरी जिंदगी खिदमत करता रहा, लेकिन एक लम्हा कभी किसी परेशानी की बुनियाद पर किसी वजह से अगर कुछ काम बिगड़ गया, और अल्लाह अकबर, तो ये औरत सारी बातों को एक तरफ रख के एहसान फरामोशी दिखा दे दिया करती है। अल्लाह अल्लाह, मेरे प्यारे दीनी इस्लामी भाइयों, फिर इन्हीं बातों को लेकर के टेंशन आपस में बढ़ता है, नई इत्तेफाकियां पैदा होती हैं, आपस में दूरियां बढ़ती हैं, और एक वक्त वो है कि तलाक तक की नौबत हो जाती है, लोग एक दूसरे से जुदा हो जाते हैं। ऐसा माहौल पैदा मत होने दो। अल्लाह अकबर। और इस बात को गौर से सुने, और मेरे प्यारे दीनी इस्लामी भाइयों, मेरे आका इरशाद फरमाते हैं कि औरत चाहती है कि मेरा शौहर मुझसे प्यार करे, औरत चाहती है कि मेरा शौहर मुझे पसंद करे, औरत चाहती है कि शौहर मुझसे मोहब्बत करे, तो वो एक तरीका अपना ले कि जब भी शौहर घर से बाहर आए तो मोहब्बत से उसको सलाम करे, किसी भी काम में मशगूल हो अपना काम छोड़ के अपने शौहर की ताजीम के लिए खड़ी हो जाए, अपने शौहर के स्वागत करे, अपने शौहर का इस्तकबाल करे। जब ये तरीका अपना लेगी औरत तो कभी मियां बीवी में झगड़ा नहीं होगा। सहाबी अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, अगर शौहर दिन में 50 मर्तबा घर में दाखिल हो तो क्या 50 मर्तबा औरत अपने शौहर की ताजीम करेगी, अपने शोहर का इस्तकबाल करेगी, अपने शोहर का स्वागत करेगी? आका इरशाद फरमाते हैं, हाँ, जितनी मर्तबा शोहर घर में दाखिल हो हर मर्तबा औरत को चाहिए अपना काम छोड़ के अपने शोहर का इस्तकबाल करे, सलाम पेश करे। आका फरमाते हैं, इसमें हिकमत यह है, कितना भी कट्टर दिल इंसान
होगा, कितना भी पत्थर दिल शोहर होगा, कितना भी पत्थर दिल इंसान होगा, जब अपनी बीवी का ये रवैया अपने साथ देखेगा। अल्लाह अकबर के वो बीवी जिसको मैं बुरा समझता हूँ, वो बीवी जिसको मैं बुरा कहता हूँ, वो बीवी जिसको मैं तकलीफ पहुंचाता हूँ, वो बीवी जिसको मैं दुख पहुंचाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन इसका समझौता मेरे साथ क्या है कि जब भी मैं घर में दाखिल होता हूँ तो मुझे सलाम करती है, मेरा इस्तकबाल करती है, अपना काम छोड़कर मेरे स्वागत के लिए दरवाजे पर आ जाती है। एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, अगर औरत इस तरीके से अपनी जिंदगी का मामूल बना ले तो एक ना एक दिन शौहर अपने दिल से बुग्ज और इनाद निकाल के मोहब्बत के दिल को उसके कदमों में बिठाता चला जाए। क्या बात है, वाह वाह वाह, बहुत अच्छा। औरत नहीं अपनाती, अपनाती क्या है, जब शौहर दाखिल होता है बाल बिखरे हुए हैं, चेहरा चढ़ा हुआ है, शौहर किस तकलीफ से गुजरा है कोई पता नहीं उसे, जैसे ही घर में दाखिल हुआ फौरन पूछती, आ गए, कहां गए थे, तुम्हें तो कोई परवाही नहीं है हमारी। अरे तुम्हारी तो परवाह थी जब ही तू पूरा दिन धक्के खाता था, अकेला होता कोई परवाह नहीं थी, मिले या ना मिले, लेकिन फिक्र तेरी तो थी जब ही तो मालिक की गालियां सुनना भी बर्दाश्त करता, तेरी ही तो फिक्र थी कि लोगों के दरवाजों पर धक्के खाता फिर रहा, तेरे ही लिए तो तमाम मुसीबतें हैं। इसलिए मेरी प्यारी माँ और बहनें जो आज चली हैं अपने औरतों को अपने काबू में करने के लिए, मुल्ला मौलवियों के पास में ताबीज गंडे कराने के लिए, शिफा खाने के दफ्तर जो है बोर्ड लगे हुए हैं कि जाओ इन शिफा खानों के पास में कि साहब शौहर राजी नहीं है तो हमारे पास आ जाओ, मियां राजी नहीं है हमारे पास आ जाओ, ताबीज पे ताबीज लेकर आती रहो। ये मेरी प्यारी बहन, तेरा कोई भी लाया हुआ ताबीज तेरे शौहर पे उतना असर नहीं करेगा जितनी मेरे नबी ने जो बात तुझे अता की है उस बात पर अमल करके तू अपना मामूल बना लेगी। कसम खुदा की तेरा शौहर तुझसे मोहब्बत। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत, हजरत सैयद इरफान रसूल साहब क़िबला, पीरे तरीक़त हजरत अल्लामा सैयद शाहिद अली मियां साहब क़िबला। हजरत को भी चाहिए क्या, हजरत अपनी औरतों को इज्जत दें, उनसे मोहब्बत करें, उनसे प्यार करें, इसलिए कि आका फरमाते हैं खैरुकुम खैरुकुम लिनिसाइही, कि तुम में बेहतर अपनी औरतों के लिए, तुम में बेहतर वो है जो अपनी औरतों के लिए बेहतर है, जो अपनी औरतों के लिए अच्छा है। ये मेरे आका की हदीस है। मेरे प्यारे दीनी इस्लामी भाइयों, तो आप हजरात से गुजारिश है कि आप अपने घर के हालात को अच्छा कीजिए, अपने आप के अंदर भी चेंजिंग लाइए, अपने अंदर भी तब्दीली लाइए, और नेक बातों पर अमल करते हुए अपनी जिंदगी गुजारिए। आने वाली बीबी जो तुम्हारे घर आ रही है, आप जानते नहीं हो, सब इंसान जानते हैं, हर घर वाला जानता है कि ये दूसरे की बेटी आज हमारे घर की जीनत बनने वाली है, आज हमारे घर की रौनक बनने वाली है। अल्लाह अकबर, वो बेटी के जो अपने बाप के घर को छोड़कर आ रही है, अपने कितने अजीज रिश्तेदारों को छोड़ करके तुम्हारे घर को आबाद करने के लिए आ रही है, तुम्हारे घर को जो है सजाने के लिए आ रही है, तुम्हारे घर को जीनत देने के लिए आ रही है, तो शौहर की जिम्मेदारी बनती है कि वो अपनी बीवी को धुतकारे नहीं, अपनी बीवी के गाल पे तमाचा ना मारे, अपनी बीवी के जो है पिटाई ना करे, अपनी बीबी को तकलीफ ना पहुंचाए, इसलिए कि उस बीबी ने तेरे खातिर, तेरी मोहब्बत के लिए, तेरे प्यार के लिए अपने बाप के घर को छोड़ा है, अपनी माँ की ममता को छोड़ा है, अपने भाई के प्यार, अपने बहनों की मोहब्बत, अपने रिश्तेदारों की मोहब्बतों को छोड़कर सिर्फ तेरे घर में आई है तो तेरी मोहब्बत के लिए आई है, तेरे प्यार के लिए आई है, तो शौहर को चाहिए कि वो अपनी बीबी के ऊपर इतना प्यार दे, इतनी शफकत करे, इतनी मेहरबानी करे कि उस बीवी को तेरे घर में आने के बाद में कभी अपने मैके की याद ही ना। लेकिन यहाँ तो बिल्कुल उल्टा हो चुका है, दोनों तरफ से है,
दोनों तरफ से उल्टा हो चुका है, ना बीबी शौहर को समझने के लिए तैयार है, ना शौहर बीबी को समझने के लिए तैयार है। जब तक दोनों आपस में मोहब्बत ना करोगे बात नहीं बन सकती है, और मोहब्बत जब ही पैदा आपस में होगी जबकि मेरे नबी की सुन्नतों पर अमल करोगे, मेरे सरकार की जिंदगी पर अमल करोगे, मेरे नबी की जिंदगी को सामने रखकर अपनी जिंदगी गुजारोगे, और नबी की जिंदगी तुम जब ही समझ सकते हो जबकि दीनी तालीम से व्यवस्था होगे, दीनी तालीम हासिल करोगे, कुरान के पास आओगे, कुरान के करीब आओगे तो तुम्हें हर तरीका मिलेगा। इसलिए अपने आप भी कुरान सीखो, अपने बच्चों को भी कुरान सिखाओ, खुद भी कुरान की तालीम हासिल करो, अपने बच्चों को भी कुरान की तालीम दो, इसलिए कि दोनों जहान की भलाई दीनी तालीम में है, कुरान की तालीम में है, इसलिए कि जिंदगी का तमाम दरदारो मदार कुरान के अंदर तुम्हें मिलेगा। किस तरीके किसके साथ किसके साथ में रहना चाहिए हर चीज तुम्हें कुरान के अंदर मिलेगी। मेरे बुजुर्गो दोस्तों, बीबी का हक शौहर पे क्या है ये तुम्हें कुरान सिखाएगा, शौहर का हक बीबी पे क्या है ये बीबी को कुरान बताएगा। अल्लाह अकबर। सास का हक ससुर का हक, नंदो का हक देव क्या है बीबी को लिए मेरे प्यारे ये कुरान सिखाएगा, ये शरीयत मुस्तफा सिखाएगी। इसलिए मेरे प्यारे दीनी इस्लामी भाइयों, अगर अपने बेटे के लिए अगर तुम लड़की को तलाश करो तो बीए एमए पढ़ी हुई तलाश मत करो, बल्कि तलाश करना है तो ये देखो कि आने वाली बहू जिसको हम अपने घर में लाना चाहते हैं वो कुरान जानती है कि नहीं जानती है, वो कुरान पढ़ी हुई है कि नहीं पढ़ी हुई है, सरकार की जिंदगी पढ़ी है कि नहीं पढ़ी है, हदीस मुस्तफा को उसने जाना है कि नहीं जाना है, फातिमा की जिंदगी उसने पढ़ी है कि नहीं पढ़ी है। जब तुम ऐसी लड़की को अपने घर के अंदर लेके आओगे तो इंशाअल्लाह अज़ीम तुम्हारे घर में भी बहारें आ जाएंगी, और उस लड़की के आने के कदमों से तुम्हारे घर के अंदर इस्लामी रोशनियां पैदा हो। लेकिन हालात ये हो चुके हैं जब भी माँ बाप तलाश करते हैं लड़की को, बहुत अच्छा पैगाम, लड़की को देखते हैं तो कुरान पढ़ी हुई है कि नहीं उन्हें कोई मतलब नहीं है, नमाज पढ़ती है कि नहीं पढ़ती है कोई मतलब नहीं है, दीनी बातें जानती है कि नहीं जानती है आज के माँ बाप को उससे कोई मतलब नहीं है। अगर मतलब है तो सिर्फ इतना कि हिंदी पढ़ी है कि नहीं पढ़ी है, इंग्लिश पढ़ी है कि नहीं पढ़ी है, पता नहीं इस बूढ़े को इंग्लिश से क्या लेना देना है, ना जाने मरने के वक्त ये इंग्लिश ही से काम चलाएगा या हिंदी ही सुनना चाहता है। नहीं मेरे बुजुर्गो दोस्तों, मरने के वक्त में तुम्हें जो है इंग्लिश या जो है हिंदी, मैथमेटिक्स या बायोलॉजी तुम्हें आसान और सुकून नहीं दे सकती। अगर तुम्हें उस वक्त कोई चीज काम देगी सुकून देगी तो वो रब का कलाम ही देगा, और रब का कलाम तुम्हारे घर में जब पढ़ा जाएगा जबकि तुम्हारे घर के अंदर आने वाले जो भी हो वो सब कुरान से वाबस्ता हो। अगर लड़के की बहू आए कुरान की पढ़ी हुई होगी, जब उसके जरिए से तुम्हारी नस्ल आगे बढ़ेगी तो वो बहू तुम्हारे घर के अंदर जो आई है तो अपने बच्चों के हाथों में इंग्लिश नहीं देगी, अपने बच्चों के हाथों में मैथमेटिक्स नहीं देगी, अपने बच्चों के हाथों में बायोलॉजी नहीं देगी, अपने बच्चों के हाथों में दुनियावी बड़ी बड़ी किताबें नहीं देगी, अगर देगी अपने बच्चों के हाथ में तो रब का कलाम देगी। और आप जानते हैं जब बच्चों के हाथों में रब का कलाम होगा, कुरान की तिलावत जब वो करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीम आपके घर के हालात भी अच्छे होंगे, और जब आप दुनिया से जाओगे तो आपकी बहू कुरान पढ़ेगी, आपका पोता कुरान पढ़ेगा, आपका बेटा कुरान पढ़ेगा, कुरान वो जमीन के ऊपर पढ़ेंगे, लेकिन उसका फायदा उसका बेनिफिट तुम्हें कब्र के अंदर मिलेगा। लेकिन ये मिलेगा जभी जबकि आप अपने घर के अंदर ऐसी बहू तलाश करके लाओ। लेकिन आज ऐसी बहू कहाँ तलाश की जाती है? अगर आज के वक्त में बहू तलाश की जाती है तो इंग्लिश पढ़ी लिखी, पहले लोग तलाश करते थे तो ये पूछते थे कि कुरान पढ़ने वाली है कि नहीं है, कुरान को देखते थे मुसल्ला आएगा कि नहीं आया है, लोग आते थे घरों में तो यही पूछते थे क्या तुम्हारी बहू के साथ कुरान आया है कि नहीं आया है, मुसल्ला आया है कि नहीं आया है। वो हालात उस वक्त के थे, लेकिन आज
के हालात तो ये हैं कि लोग जब पूछते हैं तो कुरान को नहीं पूछते, लोग जब पूछते हैं तो मुसल्ले को नहीं पूछते हैं, लोग पूछते हैं तो यही पूछते हैं कि गाड़ी कौन सी मिली है, अल्लाह अकबर, माल कितना हाथ आया है, टीवी कौन सी मिली है, अल्लाह अकबर, इन चीजों को पूछा जाता है जो कि इंसान की आखिरत को बर्बाद कर दिया करती है। इंसान की दुनिया भी बर्बाद हो रही है, आखिरत भी इस चीज से बर्बाद हो रही है। ए मेरे दीनी इस्लामी भाइयों, आप दुनिया की दौलत पर मत जाइए, दुनिया के मालो मता पर मत जाइए, इसलिए कि दुनिया की दौलत, दुनिया का मालो मता ये चंद दिन का है। आखिरत की जिंदगी को कामयाब कीजिए, आखिरत का सरमाया जमा कीजिए, आखिरत की दौलत जमा कीजिए, और आखिरत की दौलत दुनिया की दौलत तलाश करने के बाद नहीं मिलेगी, बल्कि आखिरत की दौलत मिलेगी तो दीन के करीब जाने के बाद मिलेगी। मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जिंदगी पढ़ने के बाद मिलेगी। इसलिए मेरे दीनी इस्लामी भाइयों, आप अपने हालात को सुधारें, अपने हालात को बेहतर करें और शादियों को आसान बनाइए, शादियों को आसान बनाइए। आज के वक्त की शादियां इतनी महंगी होती चली जा रही हैं, इतनी महंगी होती चली जा रही हैं कि कमजोर आदमी तो परेशान है कि अपनी बेटी की शादी करे तो कैसे करे, नामालदार आदमी तो जो है अपने पैसे के बलबूते पर अपने बेटों की शादी, अपनी बेटियों की शादी कर लेता है, मिडिल क्लास का इंसान जो है वो अपने नौजवान बेटे की शादी या बेटे की शादी जो है जुआर तुगाड़ करके कर लेता है। लेकिन एक गरीब इंसान है, जरा सोचो तो सही, दिन में 300 रुपए कमाने वाला है, उसके घर में जवान बेटी है, वो अपनी बेटी को किस तरीके से ब्याहेगा, वो अपनी बेटी की शादी किस तरीके से करेगा। इसलिए कि हालात ये हो चुके हैं जब जो है अमीर जो है और मिडिल क्लास का आदमी जो है बड़े से पांव लगाने के चक्कर में है और बड़ी धूमधाम से शादी कर रहा है। अब जब गरीब की बारी आई तो गरीब भी पीछे नहीं है, जब बेटी की शादी करने के लिए बेटे की चला है तो उसे भी मोटरसाइकिल चाहिए है, उसे भी टीवी चाहिए है, उसे भी ये चाहिए है, वो चाहिए है, फर्नीचर चाहिए, फला चीज चाहिए है, इतने बराती होंगे, इतना एहतमाम और इंतजाम चाहिए है। बताओ वो गरीब आदमी बेटी किस तरीके से उठेगी, कोई जरिया है जो वो गरीब आदमी इतनी धूमधाम से अपनी बेटी की शादी कर सके? नहीं नहीं मेरे प्यारे, नहीं है, वो कैसे करेगा, अल्लाह अकबर। इसलिए मेरे बुजुर्गों दोस्तों, समझौता करो, शादी में इतना खर्च मत करो जिसके जरिए से गरीब आदमी पिस्ता चला जाए, बल्कि हाथ को तंग कीजिए और ऐसे मौकों पर जो है काम कम काज तरीके से काम लीजिए ताकि शादी आसान हो जाए, शादी इतनी आसान हो जाए, इतनी आसान हो जाए कि किसी को परेशानी ना हो। इसलिए मेरे आका ने फरमाया, शादियों को आसान कर दो ताकि जिना का खात्मा हो जाए, जिना का खात्मा हो जाए। लेकिन शादियां आज महंगी हैं और जिना बहुत सस्ता है कि नहीं? ये सब क्या है? ये सब हमारी और आपकी वजह से है, क्योंकि जब तक फर्नीचर नहीं होगा, जब तक 200-250 बाराती नहीं आएंगे, जब तक 10-15 गाड़ियां नहीं होंगी बारात में, 1000-2000 लोगों को खाना नहीं खिलाएंगे तो बाराती नहीं होगी। बारात इस चीज का नाम है, फर्नीचर का नाम बारात है, 2500-3000 लोगों को खाना खिलाने का नाम बारात है, 10-15 गाड़ियां बारात में ले जाओ इसका नाम बारात है? नहीं, बारात इसका नाम नहीं है, बारात निकाह का नाम। उस चीज को इस तरीके से हमने महंगा कर दिया है कि लोगों का जीना हराम हो चुका है, लोग परेशान हैं, इस तकलीफ से परेशान हैं कि अपनी बेटी को किस तरीके से ब्याहें। इसलिए मेरे प्यारे दीनी इस्लामी भाइयों, अगर तुम लड़का देखने जाओ तो ये ख्याल मत करना कि लड़का कितना कमाता है, बल्कि ये देखो लड़का दीनदार है कि नहीं है, अल्लाह अकबर। अगर लड़के वाला लड़की देखने जाए तो उसके माल पे मकान पे नजर ना रखे, बल्कि ये देखो कि लड़की दीनदार है कि नहीं, लड़की नमाजी है कि नहीं, कुरान पढ़ने वाली है कि नहीं, परहेजगार है कि नहीं, मेरे प्यारे दीनी इस्लामी भाइयों। और फिर ये भी ख्याल कर लिया करो कि हम लड़के वाले हैं, अगर लड़की वाले के यहाँ से हम मांगेंगे तो हम भी तो लड़की वाले हैं, कल हमारे यहाँ भी कोई मांग रखेगा। इसलिए ऐसे हालात को पैदा मत करो कि आपको भी परेशानी का जो है हालात, परेशानी का जो है माहौल देखना पड़े, बल्कि हालात को ऐसा कर दो, ऐसा माहौल पैदा कर
दो कि फर्नीचर का इंतजाम हो के ना हो, बैंक बैलेंस का इंतजाम हो के ना हो, कोई सामान मिले के ना मिले, अगर तेरे पास कुछ नहीं है तो हम लड़के को लेकर दो तीन लोग साथ में आ जाएंगे, गवाह की हैसियत से शामिल हो जाएंगे, तू खाली कपड़ों में अपनी लड़की को हमारे साथ में विदा कर देना मेरे प्यारे। जब ये हालात हम पैदा कर देंगे तो इंशाअल्लाहुल अजीम शादियां आसान हो जाएंगी और निकाह ज़िना का खात्मा भी हो जाएगा। अल्लाह हमें समझ अता फरमाए। अर-रिजाल क़वामून अला निसा, कि मर्द हाकिम है औरत पर, तो हाकिम का मतलब आप समझ रहे हैं कि हाकिम जब बन जाता है कोई आदमी तो उसकी जिम्मेदारियां भी बढ़ जाती हैं। ख्वाजा-ए-शाह-ए हिंद ख्वाजा अल्तमश जो कि हिंदुस्तान के बादशाह थे, वो इतनी एहतियात बरतते थे, इतनी एहतियात बरतते थे कि एक रोज उनके वजीर ने पूछ लिया, ए शहंशाह हिंद अल्तमश, तुम तो अल्लाह के मुकद्दस वली हो। और वो ख्वाजा अल्तमश अल्लाहु अकबर, जब ख्वाजा बख्तियार काकी का विसाल हुआ तो आपने वसीयत की थी, चंद शर्तें उसमें थी कि जो बगैर वजू के किसी ने कभी आसमान की तरफ ना देखा हो। पहली शर्त, बगैर वजू के आसमान की तरफ ना देखा हो, असर की सुन्नतें कभी उसकी ना छूटी हो, और कभी फर्ज नमाज जमात जो है फर्ज नमाज की तर्क ना हुई हो। ये तीन शर्तें थी। जनाजा रखा हुआ, इंतकाल हुआ, जनाजा रखा हुआ है, अल्लाह अकबर, लोगों के आमदोरफ्त है, भीड़ लगी हुई है, उसमें बहुत बहुत बड़े उलमा भी मौजूद थे, बड़े बड़े फकी भी मौजूद थे, बड़े बड़े मुत्तकी भी मौजूद थे, लेकिन जो भी जायजा लेता था, तो अगर असर की सुन्नतों में मुकम्मल है, जमात में मुकम्मल है, तो कभी वजू पे आके खत्म हो जाता कि आसमान की तरफ बगैर वजू के भी हमने देखा है। अल्लाह अकबर, तीन दिन हो चुके हैं जनाजा रखे हुए, कोई मुसल्ले पे बढ़ने के लिए तैयार नहीं है। तीसरे दिन हजरत ख्वाजा शहंशाह हिंद हिंदुस्तान ख्वाजा अल्तमश आगे बढ़े मुसल्ले पे और करीब जाकर कहने लगे, ए मेरे पीर, जो मेरा राज मेरे अंदर था आज तुमने उसको जाहिर फरमा दिया, बताओ तो जरा सही, हाकिम वक्त है, हिंदुस्तान का बादशाह है, लेकिन उसकी पारसाई का ये आलम है कि आसमान की तरफ भी अगर देखे तो पहले वजू कर ले। अल्लाह अकबर, ये आलम आसमान को देखे तो पहले वजू कर ले, नमाज जनाजा पढ़ाई। वो फरमाते हैं, उनसे पूछा वजीर ने, हे शहंशाह, तुम इतना खौफ क्यों खाते हो, इतना क्यों डरते हो? तो ख्वाजा अल्तमश ने फरमाया था, ए मेरे वजीर, तुम क्या समझते हो कि हुकूमत जो मिलती है तो ऐश करने के लिए मिलती है, हुकूमत अल्लाह ने मुझे दी है तो आराम करने के लिए दी है, लोगों को तकलीफ पहुंचाने के लिए दी है, लोगों को ईजा पहुंचाने के लिए दी है? नहीं नहीं, तुम नहीं जानते, मेरे नबी का इरशाद है कि अगर कोई वक्त का हाकिम है और उसकी हुकूमत में अगर एक खुजली वाले बकरी को अगर किसी ने तकलीफ पहुंचाई तो कयामत के दिन उसके ताल्लुक से उस हाकिम वक्त से पूछा जाएगा, तेरी हुकूमत थी, तू बादशाह था, इस खुजली वाली बकरी को फुलाने तकलीफ पहुंचाई, तूने उसका जो है तूने उसका इस फैसला किया के नहीं, क्या मामला किया? ऐसा ना हो कयामत के दिन मुझे ये जवाब देना पड़े, इसलिए मैं डरता हूं, खौफ खाता हूं कल के दिन से। ए मेरे प्यारे, अल्लाह ने अगर औरत के ऊपर तुम्हें हाकिम बनाया है तो डरो आखिरत के दिन से, कहीं ऐसा ना हो कयामत के दिन तुमसे पूछा जाए, तुम्हें औरत पर हाकिम बनाया गया था, तुम्हारे जरिए से इसको ये तकलीफ पहुंची, इसका हिसाब।